गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ऑफ क्लास ग्रामर इंग्लिश ग्रामर ओके स्टूडेंट्स नाउ लेट अस सी द नेक द चैप्टर व्हिच वी आर गोइंग टू स्टडी दैट इज चैप्टर नंबर We are going to study chapter number 5. And what is the name of the chapter? Grammar में जो chapter हम पढ़ने जा रहे हैं, उस chapter का नाम क्या है? Let us see. That is interrogative sentence. Interrogative sentence. यस इट इज इंटरोगेटिव सेंटेंस हम इंटरोगेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो फर्स्ट लेट अस सी व्हाट इज इंटरोगेटिव सेंटेंस यस आई होप वी हैव स्टडीड इन आवर अर्लियर क्लासेस इन आवर फ्यू डेज बैक क्लासेस हमने चैप्टर नंबर 3 में पढ़ा वी हैव स्टडीड इन चैप्टर व्हाट इज इंटरोगेटिव सेंटेंस व्हिच आस्क्स जो प्रश्न पूछता है व्हाट इज योर नेम What is your father? What is your mother? What is your father name? Where are you going? What is the name of your school? Who is your principal? ये जो भी है, are you ready? क्या आप ready हो? ऐसा sentence जो प्रश्न पूछता हो, question पूछता हो, question means प्रश्न पूछता हो, last में हमेशा क्या लगा रहेगा उसके question mark. Sorry, ये दिख नहीं रहा होगा. Look here. Yes, question mark. A sentence which asks question. बेटा ग्रामर बहुत इंटरेस्टिंग है इट इज वेरी इंटरेस्टिंग अगर आप ध्यान से सुनो तो जो हमारे पास एनवायरमेंट में होता है ना वही ग्रामर एवरीथिंग जो हम पढ़ रहे हैं वो सब कुछ हमको दिखता है वी कैन रियलाइज ऑल दीज थिंग्स अराउंड आवर सराउंडिंग्स ओके ना एग्जाम्पल्स भी हमारे सराउंडिंग से ही आता है जो हम अभी कर रहे हैं ये भी एक ग्रामर है दैट आई एम टीचिंग यू इज ऑल्सो अ ग्रामर राइट आई एम स्टैंडिंग इट्स अ वर्ब वर्ब व्हाट इज वर्ब इट्स ऑल्सो अ पार्ट ऑफ अ ग्रामर राइट ना So it's very interesting. Now listen, first let us know about the topic, about the chapter. What is the chapter saying? Once again, let me confirm. Can you hear my voice, students? Raise your hand if you are able to hear me. If you are able to hear me, raise your hand. Fine. Thank you. Yes, Vardhan. Thank you. Now let us see chapter number 5, interrogative sentence. Chapter number 5, interrogative sentence. So I hope you have written. आपने लिखा होगा इसका definition. But before that, let us write down. लिख भी लेते हैं. A sentence which asks question. A sentence which ask question. A sentence which asks question is called interrogative sentence is called interrogative sentence is called interrogative sentence fine students I hope you understand aapko samajh mein aa gaya hoga yes now write down one more thing yahan pe question mark example many examples are there bahut sare examples aapke samne honge aapne dekha bhi hoga if you open your book abhi marigold we have studied yesterday marigold right now okay now there are many questions or a sentence which asks for interrogative sentence no problem nothing now let us see how to change a positive sentence to negative sentence how to change a positive sentence to negative sentence so before that let us see here assertive sentence but assertive sentence this is your definition ye aapka definition hai topic what is the heading of your chapter that is interrogative sentence And it is denoted by a question mark. Denoted by a question mark. Now look here. A sentence which asks a question is called interrogative sentence. Like ऐसा वाक्य जो प्रश्न पूछता हो. मैंने खाना खाया. ये प्रश्न नहीं पूछ रहा है. आपने क्या खाया? ये प्रश्न है. This is question, right? No? Yes. This is question. What have you eaten? What have you taken? That is question. I have ate mango. I ate mango, मैंने आम खाया then that is not a question, वो question नहीं पूछ रहा है वो
वो इंफॉर्मेशन दे रहा है कि आपने आम खाया, देन दैट इज एन असर्टिव सेंटेंस, राइट? बट हियर इंट्रोगेटिव सेंटेंस मींस, व्हाट इज इंट्रोगेटिव सेंटेंस? एस अ सेंटेंस, अ सच टाइप ऑफ सेंटेंस व्हिच आस्क्स क्वेश्चन, दैट इज कॉल्ड इंट्रोगेटिव सेंटेंस. आई होप यू अंडरस्टैंड. रेज योर हैंड. समझ में आ गया? समझ में आ गया होगा. फाइन, थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स. नाउ लेट अस सी अबाउट आवर चैप्टर, व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी इन आवर चैप्टर. I have not written the example. इसमें मैंने example नहीं लिखा है. I have not written because earlier in third chapter we have written the examples and the definition also. Okay? So I have not written here anything. We will study now. Let us see about assertive sentence. Assertive sentence. Look at the board, student. Assertive sentence. Now, what is assertive sentence? A sentence which give information. A sentence which give statement is called assertive sentence. Or assertive sentence two parts mein bata hua hai, that is affirmative, that is affirmative sentence or positive sentence. Next is negative sentence. समझ में आ गया होगा बेटा. Assertive sentence. Types of sentence कितने होते हैं? How many types of sentence are there? There are four types of sentence. Let me write here. मैं यहाँ लिख रहा हूँ. There are four types of sentence. The first is assertive sentence. Second is imperative sentence. Third is interrogative sentence. Yes. And the last one is exclamatory sentence. So I am discussing about assertive sentence. मैं assertive sentence के बारे में, बाकी चार प्रकार के होते हैं. Assertive sentence, imperative sentence, interrogative sentence and exclamatory sentence. And chapter number 5 में हम interrogative यानी ये third वाले के बारे में बात करेंगे. तो third वाले के बारे में पढ़ने से पहले, before studying interrogative sentence, first come to assertive sentence. Let us see assertive sentence. In this chapter, इस chapter में हम क्या सीखेंगे? What we are going to learn in this chapter, that is assertive sentence are divided into two parts. That is what? Affirmative sentence और पॉजिटिव सेंटेंस. इन दोनों को हम एक नाम से, किसी एक नाम से बुला सकते हैं. मे इट बी अफर्मेटिव सेंटेंस और एक्सक्यूज मी, सॉरी स्टूडेंट, सॉरी सम मोर काम लग गया था, एक टीचर ने बुलाया. असर्टिव सेंटेंस दो भागों में बटा होता है बेटा. चाहे हमको अफर्मेटिव सेंटेंस बोलने या पॉजिटिव सेंटेंस बोलने, किसी एक नाम से बोल सकते हैं. अगर आपको ये बोलने में प्रॉब्लम हो रहा है अफर्मेटिव सेंटेंस, देन यू कैन से असर्टिव सेंटेंस. Now in this chapter, इस chapter में हम ये देखेंगे कि how to change positive sentence and negative sentence. Positive sentence और negative sentence को हम कैसे, किसमें चेंज करना है हमें? हमें चेंज करना है interrogative sentence में. ये हम पढ़ेंगे आप. Yes, I hope you understand. आपको समझ में आ गया बेटा कि हम क्या करने जा रहे हैं, क्या होगा? Means उसके दो प्रकार होते हैं. Assertive sentence are of two types, that is both positive and negative sentence. Positive and negative sentence. Today in this chapter number 5, in पांचवे part में, यानी कि fifth chapter में हम क्या पढ़ेंगे? Positive और negative sentence को कैसे हम interrogative sentence में change करेंगे? Like मैंने यहाँ पे example में लिख दिया, this is your book. This is your book. Positive sentence. Abhi fourth chapter we studied in this is your book. This is your book.
बुक, ये आपका किताब है, दिस इज अफर्मेटिव सेंटेंस बेटा, यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, वी आर गिविंग इंफॉर्मेशन, दिस इज स्टेटमेंट स्टूडेंट्स प्लीज। ये बच्चा खेल रहा है, पढ़ाते वक्त बता अच्छा नहीं लगता, ये सामने है, इसका नाम क्या है, अभिषेक त्रिपाठी, अभिषेक त्रिपाठी, डोंट मूव बेटा, लिसन, एक जैसे पिक्चर देखते वक्त एंजॉय एंजॉय करो, पढ़ाई को एंजॉय करो, एंजॉय लाइक यू आर वॉचिंग, आई एम नॉट लुकिंग लाइक अ हीरो, बट मैं हीरो की तरह नहीं दिख रहा हूँ, बट यू कैन एंजॉय द फिल्म, एक मोबाइल में आप जैसे पिक्चर आराम से देखते हो ना बिना हिलते हुए, वैसे ही आप मुझे सुनो बेटा, सुनना बड़ा मजा आएगा, ग्रामर इज वेरी इंटरेस्टिंग, मैथ्स में जैसे मैजिक होता है ना वैसे ही यहाँ पे भी मैजिक होता है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन समझ में आना चाहिए, फाइन ना, हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, पहले तो हम करने क्या जा रहे हैं, मैं किचन में चला गया मुझे पता नहीं है कि मुझे क्या करना है, इफ आई गो सपोज आई एम इन द किचन एंड आई डोंट नो व्हाट टू प्रिपेयर, मुझे ये पता नहीं कि क्या बनाना है और मैं खाना बनाने चला, देन दैट इज नॉट गुड, बिफोर डेट अगर हम चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं तो चैप्टर से पहले चैप्टर क्या किसके बारे में है, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस के बारे में, बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर रीड द हेडिंग ऑफ द चैप्टर, द चैप्टर्स नेम क्या है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस, व्हाट इज इंट्रोगेटिव सेंटेंस, अ सेंटेंस व्हिच आस्क्स क्वेश्चन, एक ऐसे जो क्वेश्चन पूछता है उसको हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं, तो करना क्या है इसमें, व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू चेंज पॉजिटिव सेंटेंस एंड नेगेटिव सेंटेंस, व्हाट इज पॉजिटिव सेंटेंस एंड नेगेटिव सेंटेंस, ये दोनों क्या है, व्हाट आर दिस, ये दोनों क्या है, ये दोनों हमारा व्हाट असर्टिव सेंटेंस है, असर्टिव सेंटेंस, व्हाट दिस आर असर्टिव सेंटेंस, लुक एट द बोर्ड स्टूडेंट, ये दोनों क्या है, असर्टिव सेंटेंस है, तो असर्टिव सेंटेंस क्या है, पार्ट ऑफ सेंटेंस है, पार्ट नो सॉरी काइंड्स ऑफ सेंटेंस है, काइंड्स ऑफ सेंटेंस हमने पढ़ा था इन थर्ड चैप्टर, इन थर्ड चैप्टर हमने ये पढ़ा था काइंड्स ऑफ सेंटेंस, वी स्टडीड इन थर्ड चैप्टर दैट काइंड्स ऑफ सेंटेंस है, देखो बेटा कैसे लिंक है, ये इससे लिंक है, ये इससे लिंक है और ये इससे लिंक है, दे आर इंटर रिलेटेड विद ईच अदर, आपको सेंड करता हूँ थ्रू व्हाट्सएप नीट एंड क्लीनली, रेड कलर से लिखना है, फिर ब्लैक से लिख देता हूँ, फिर ब्लू से, ताकि आपको समझ में आए कि क्या है, राइट समझ में आता है बेटा, जो मैं आपको कंटेंट भेजता हूँ समझ आता है, बस यस वर्धन को समझ में आता है और किसी को नहीं, व्हाट अबाउट अभिषेक त्रिपाठी, आपको नहीं समझ में आता है, रेज योर हैंड बेटा, कैमरे के सामने हाथ तो उठा दो अगर समझ में आ रहा होगा, वेरी गुड ओके थैंक यू, तो अब देखो बेटा In this chapter, we are going to learn how to change positive and negative sentence to interrogative sentence. यहाँ पे मैंने एक example दिया हुआ है. This is your book. तो इसको change करना है in interrogative sentence. तो how to change? हम ये पढ़ेंगे. Okay? How to change? और एक और बात. Look here. This is your book. This is not your book. This is not your book. अब ये हो गया negative sentence. तो इसको भी हमें change करना है. So how to change a positive and negative sentence to interrogative sentence? Fine, students. Today we are going to study in this chapter how to change positive and negative sentence to interrogative sentence. में हम कैसे change करेंगे? Fine. Okay. Any problem? एनी प्रॉब्लम अनुज आपके सामने बच्चा है उसको थोड़ा बोल दो साइड में बैठे अनुज सिंह फोर्थ डी हाँ बाबू को बोलो साइड में बैठे फाइन ओके ओके स्टूडेंट्स में आ गया हुआ कि आप करने क्या जा रहे हो आपको क्या पढ़ना क्या पढ़ना है ये समझ में आ गया ना कि हम चैप्टर नंबर 5 में व्हाट आर गोइंग टू स्टडी इन चैप्टर नंबर 5 इन ग्रामर आई होप यू अंडरस्टैंड बहुत कम बच्चे हाथ उठा रहे हैं लेट मी सी कम ऑन बच्चों आपको ये पता है हम क्या करने जा रहे हैं व्हाट वी आर गोइंग टू डू इन चैप्टर नंबर 5 समझ में आ गया ना चैप्टर नंबर 5 में हम क्या करने जा रहे हैं वी आर गोइंग टू चेंज पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटेंस टू इंटरोगेटिव सेंटेंस ओके Fine.
जस्ट अ सेकेंड, वेट फॉर फ्यू मिनट, लेट मी सी. Yes, formation of interrogative sentence. In this chapter, we are going to learn about formation of interrogative sentence. Formation of interrogative sentence. Interrogative sentence. पढ़ने जा रहे हैं. Formation of interrogative sentence. Fine. Now let us see the first. Students, before changing this, we have to study something. इसको चेंज करने से पहले ना हमें एक चीज पढ़ना होता है, verb. वो बाद में आएगा, that chapter will come later on. But before that, उससे पहले, don't move, who is this? मत हिलो बेटा, कैमरा मत हिलाओ अपना, please. Before that, हम पढ़ेंगे verb. क्या पढ़ेंगे हम? Verb. We are going to study verb. Just only for 5 minutes. Verb वाला chapter. चैप्टर नंबर 16, वर्ब आपका है चैप्टर नंबर 16. इट इज इन चैप्टर नंबर 16, बट इट विल बी टू फार टू वेट फॉर दैट. तो उससे वेट करने से पहले हम वर्ब के बारे में देख लेते हैं. व्हाट इज वर्ब? स्टूडेंट्स लुक हियर, वर्ब. व्हाट इज वर्ब? ऑल एक्शन वर्ड आर कॉल्ड वर्ब. ऑल एक्शन वर्ड आर कॉल्ड वर्ब. ऑल एक्शन और doing words are called verb. ध्यान से देखिएगा, look carefully. All action or doing words are called verb. Verb means I am standing here. Standing is a verb. I am teaching is a verb. I am sleeping. Sleep is a verb. समझ में आ रहा है? I am dancing is a verb. I am shouting जो word है is a verb. समझ में आ रहा है बेटा? I am talking is a verb. I am taking in and out air. मैं अंदर बाहर हवा अंदर बाहर ले रहा हूँ. Air अंदर बाहर ले रहा हूँ. Then that is मतलब किसी काम का होना या किसी कार्य का प्रकट होना. किसी कार्य का होना या किसी कार्य का प्रकट होना क्रिया कहलाता है. Okay? A verb says what a person or thing does or what has happened. ये भी definition है. ये verb ये बताता है कि कोई व्यक्ति क्या करता है और क्या प्रकट हो रहा है, क्या हो रहा है. Okay ना? Like समझ में आ रहा है? Yes. अब verb के types होते हैं. Number helping verb. Verb and other one is main verb. Helping verb and main verb. तो helping verb में क्या क्या आते हैं और main verb में क्या क्या आते हैं ये मैं आपको बता दूं. तो आपने पढ़ा था, I am writing here helping verb, यानी HV helping verb. HV means helping verb. I am write, let me write down helping verb. Helping verb. Now, what about this? MV. MV means main verb. MV means main verb. Now, this is what are there? Now, look here. Is, am, are, was, where, do, does, did, can, could, will, shall, should, may, might, etc. All these are what? Helping verb. ध्यान से देखिएगा बेटा, अगर ये याद रहेगा तो इसमें हमें easy होगा. Look here students. अगर ये चीज हम याद करते हैं
तो ये हमें फॉर्मेशन में बहुत हो जाएगा, लर्न कर सकते हो, यू विल बी एबल टू लर्न दी फॉर्मूला। तो अगर हमें पता रहेगा कि एक वाक्य बिना क्रिया का कोई वाक्य नहीं होगा, अगर बिना क्रिया का अगर कोई वाक्य होता है, इफ देयर इज एनी विदाउट वर्ब कॉम्बिनेशन वर्ब फॉर्मेशन देन दैट इज ऑपरेट नहीं होगा। वी आर गोइंग टू चेंज आवर पॉजिटिव नेगेटिव, व्हाट इज वर्ब, मेन वर्ब मींस रीड, ईट, गो, डांस, स्लीप, जंप, रन, स्टैंडिंग, स्टैंड, मेनी थिंग, ऑल दिस, ये क्या है सर आपका, ये सारा आपका मेन वर्ब है। नाउ लेट अस कम, फिर से एक बार देख लो, दिस आर हेल्पिंग वर्ब एंड दिस आर मेन वर्ब, बहुत सारे होते हैं बेटा, देयर आर मेनी मेन वर्ब। ओके, नाउ लेट अस सी आवर टॉपिक पे आते हैं हम, ये थोड़ा सा आप अपने दिमाग में रख लो कि ये हेल्पिंग वर्ब है और ये मेन वर्ब है, बस उसके बाद हम चेंज करेंगे। क्या इंटरगेटिव सेंटेंस, नाउ लेट अस सी, नंबर वन, बाय पुटिंग, बाय पुटिंग द यूज्ड हेल्पिंग वर्ब, बाय पुटिंग द यूज्ड हेल्पिंग वर्ब, बाय पुटिंग द यूज्ड हेल्पिंग वर्ब बिफोर the subject, before the subject, ये हमारा पहला पॉइंट है। तो रूल में क्या आ जाएगा, लेट अस सी द रूल हियर, हाउ टू चेंज, फर्स्ट हेल्पिंगे हम प्लस सब्जेक्ट, प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क, दिस इज द फॉर्मूला, फॉर्मूला है जिसके सहारे हम पहला रूल, पहला पॉइंट क्या कह रहा है, व्हाट इज द फर्स्ट पॉइंट सेइंग दैट, By putting the used, used means प्रयोग, जो सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब यूज हुआ है उस हेल्पिंग वर्ब को हम सब्जेक्ट से आगे लिखते हैं, आफ्टर हेल्पिंग वर्ब वी राइट द सब्जेक्ट, आफ्टर सब्जेक्ट, इफ अगर सेंटेंस में नो, नॉट, नेवर है तो यूज करेंगे, नहीं है तो यूज नहीं करेंगे, प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क। ओके, नाउ लुक हियर अगेन, आई विल सेंड यू, ये सारा चीज मैं सेंड करूंगा आपको लिखने के लिए, नाउ डोंट राइट, नाउ लेट मी राइट द फॉर्मूला ऑन टॉप, मुझे इस फॉर्मूले को ऊपर लिखने दो, पहले सबसे पहले लुक हियर, फर्स्ट हेल्पिंग वर्ब एचवी मींस हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस ब्रेकेट में नो, नॉट, नेवर, अगर नहीं है नहीं करें, प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क, खत्म हो गया। नाउ दिस इज योर बुक, एग्जाम्पल नंबर वन, दिस इज your bus stop, assertive sentence plus positive sentence, ye assertive sentence hai, assertive sentence is divided into two, mein bata ho that pehla hai positive, dusra hai negative sentence, so isme not nahi laga hua, never use,
नहीं कर दुबे लुक एट मोबाइल केयरफुली यस हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट नो नॉट नेवर प्लस ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन मार्क नाउ लुक हियर दिस सेंटेंस इस सेंटेंस पे ध्यान से देखिएगा क्या लिखा हुआ है दिस इज योर बुक इसमें हेल्पिंग वर्ब क्या है अभी मैंने आपको लिखवाया था इज एम आर इज हमारा हेल्पिंग वर्ब है व्हाट इज द सब्जेक्ट दिस इज योर सब्जेक्ट एंड ये क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है नाउ इसको चेंज करना है तो सबसे पहले हम कुछ इसको लिखने की जरूरत नहीं है वी डोंट नीड टू राइट नाउ राइट द हेल्पिंग वर्ब फॉर्मूला लुक हियर लुक इज उसके बाद सब्जेक्ट दिस उसके बाद नो नॉट नेवर अगर इसमें है तो लिखेंगे नहीं है तो नहीं लिखेंगे इज दिस योर बुक ऑब्जेक्ट लिख दिया मैंने प्लस मार्क यस नेगेटिव बुक नाउ वी हैव टू चेंज दिस सबसे पहले क्या लिखेंगे हम हेल्पिंग वर्ब इज उसके बाद सब्जेक्ट सब्जेक्ट इज दिस प्लस नो नॉट नेवर क्या है नॉट इज दिस नॉट लिख दिया हमने क्योंकि सेंटेंस में नॉट था देयर वाज नॉट इन दिस सेंटेंस लुक हियर जस्ट अ मिनट सेंटेंस में इन दिस सेंटेंस देयर वाज वी हैव नॉट यूज्ड नॉट सो आई एम नॉट यूजिंग नॉट इन इंट्रोगेटिव सेंटेंस बट हियर In this sentence we have used there is not इस sentence में not है तो इस not को हमें यहाँ use करना है तो इसीलिए मैंने इसको bracket में रखा हुआ है और underline किया है कि अगर no not never रहेगा तो use करेंगे नहीं रहेगा तो कहाँ आ जाएंगे object पे now look here is this not plus क्या है your book is your object your book okay now plus what question mark plus question mark now we have changed it चेंज कर लिया बेटा हमने इसको यस अंडरस्टैंड डू यू अंडरस्टैंड समझ में आ गया बेटा रेज योर हैंड समझ में आ गया होगा ओके फाइन थैंक यू सम मोर एग्जांपल लेट अस सी सम मोर एग्जांपल They were neighbors. Now, इसको change करना है positive sentence से change it to interrogative sentence. Helping were they neighbors? Question mark. ये क्या है दिस इज व्हाट हेल्पिंग वर्ब व्हाट इज दिस दिस इज सब्जेक्ट व्हाट इज दिस दिस इज ऑब्जेक्ट वी हैव नॉट हमने ये नो नॉट नेवर यूज नहीं किया बिकॉज सेंटेंस में नहीं है नाउ अगेन वन मोर एग्जांपल यू कैन लिफ्ट दिस बॉक्स आप इस बॉक्स को उठा सकते हैं यू कैन लिफ्ट दिस बॉक्स Now change to interrogative sentence. सबसे पहले helping verb. Helper लिख दिया है ता. Next is subject. You is the subject. इसको हम डालेंगे. Can you then object lift this box? Plus what is this? Question mark. Question mark. Change हो गया. Now is there any problem? Yes, fine. समझ में आ रहा होगा बेटा ये Yes, okay. Now let us see one more example. Now look at one more example. They may come today. वो आज आ सकते हैं हिंदी में क्या वो आज आ सकते हैं नाउ दे मे कम टुडे यहाँ पे क्या है हेल्पिंग वर्ब हमारा मे को हम आगे कर देंगे दे मे कम टुडे
May they come today? Question mark. Now let us see one more example. She will go tomorrow. She will go tomorrow. अब इसको चेंज करता है, इसमें हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या है उसको हमें आगे कर देना है सब्जेक्ट से पहले, विल, विल हेल्पिंग वर्ब हो गया, नेक्स्ट क्या लिखेंगे हम सब्जेक्ट, विल शी गो टुमारो, विल शी गो टुमारो प्लस क्वेश्चन मार्क. नाउ यस कुछ से हम पढ़ेंगे मंडे, टुडे इज थर्सडे, आज थर्सडे बेटा, मंडे को पढ़ेंगे. फ्राइडे यू डोंट हैव क्लास, फ्राइडे को आपको क्लास नहीं है एंड सैटरडे भी आपका क्लास नहीं है. सो आपके पास टाइम है, अभी मैं आपको कुछ सेंड नहीं करूंगा, आई एम नॉट गोइंग टू सेंड यू एनीथिंग, मैं आपको कुछ सेंड नहीं करूंगा, आई एम नॉट गोइंग टू सेंड यू एनीथिंग, ओके ना, ठीक है. तो आपने आपके पास जो भी प्रीवियसली व्हाटएवर वर्क यू हैव भी आपके पास वर्क एंड कंप्लीट दैट. Now, if you have any problem, students, then you can ask me any doubt. Abhi, whatever I taught today, if you have